हेलो चिल्ड्रेन, हाउ आर यू ऑल। आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम करेंगे हमारी एपीएस की एलकेजी की इंग्लिश की बुक। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए आज हम करेंगे लेटर एम, कैपिटल एम, स्मॉल एम, कैपिटल एम, स्मॉल एम। एम सेज म एज इन मंकी। एम का साउंड क्या है? म मैन, म मैंगो, म मशरूम, mirror, mug, mask, moon, mat. Capital M, small m, mask, moon. चलिए अब हमें ट्रेस एंड राइट करना है। पहले हम लोग ट्रेस करते हैं। कैसे करेंगे देखिए, लाइक दिस, कैपिटल एम। ओके चिल्ड्रन, से हमें लिखना है कैपिटल एम। ये देखिए कैपिटल एम, ऐसे हमें लिखना है कैपिटल एम। अब हमें लिखना है स्मॉल एम। देखिए कैसे लिखेंगे, ये देखिए ऐसे लिखेंगे हम स्मॉल एम, और इसको हमें ब्लू लाइन के अंदर ही लिखना है, ब्लू लाइन के अंदर ही लिखना है। नेक्स्ट देखिए क्या एक्टिविटी है। सर्कल द पिक्चर्स दैट बिगिन विथ एम। एम लेटर से जो स्टार्ट हो रहा है पिक्चर, उसमें हमें सर्कल करना है। तो एम का साउंड होता है मग। यस, इसमें सर्कल करेंगे। मशरूम, इसमें भी सर्कल करेंगे। म गॉगल्स, नो। ब्रिंजल, नो। मैट, यस, इसमें सर्कल करते हैं। मैंगो, इसमें सर्कल करते हैं। कॉकरोच, नो। Draw squares around capital M and small m, then join them as shown. देखिए यहाँ पे कैपिटल एम, सॉरी स्मॉल एम और कैपिटल एम दोनों में क्या है, स्क्वायर बना हुआ है, फिर कनेक्ट किया हुआ है, ज्वाइन किया हुआ है। हम भी ऐसे ही करेंगे। तो चलिए देखते हैं। ये कैपिटल एम, यहाँ पे हम लोग पहले स्क्वायर बनाएंगे। नेक्स्ट देखिए कैपिटल एम स्क्वायर बनाते हैं, स्मॉल एम स्क्वायर बनाते हैं, कैपिटल एम स्क्वायर बनाते हैं। अब हमें क्या करना है, कैपिटल टू स्मॉल कनेक्ट करना है। जैसे देखिए लाइक दिस, ये आप खुद कीजिए बाकी का। नेक्स्ट देखिए, से द नेम्स ऑफ द पिक्चर्स एंड राइट कैपिटल एम स्मॉल एम बिलो देम। ये देखिए हमें ये पिक्चर्स के नाम बताने हैं और फिर नीचे कैपिटल एम और स्मॉल एम लिखना है। ये क्या है, मून। तो मून, कैपिटल एम एंड स्मॉल एम। मैंगो, कैपिटल एम एंड स्मॉल एम। मग, कैपिटल एम एंड small m. Okay children, bye.